गाइस हमारा फर्स्ट फ्रूट हो गया है एप्पल। गाइस जो मेरे नाना है वो भी एप्पल निकालने गए हैं। तो गाइस सेकंड फ्रूट देखने चलते हैं। चलिए गाइस चलते हैं अब आगे। अब देखेंगे हम अपना सेकंड फ्रूट। तो चलिए गाइस सेकंड फ्रूट है हमारा। क्या है सेकंड फ्रूट? गाइस सेकंड फ्रूट हो गई हमारी नारंगी। और थर्ड फ्रूट हो गया बनाना। फोर्थ फ्रूट हो गया अनार। परे जाना पड़ेगा। यहाँ भी एप्पल ही एप्पल्स है। और नीचे आलू उगरे हैं। लास्ट थोड़ा फ्लावर्स दिखते हैं। गाइस कितना सुंदर है ना रोज। वाओ क्या पिंक। गाइस और एप्पल्स दिखाती हूँ सबको। गाइस यहाँ भी एप्पल ही है। तो आगे चलते देख सकते गाइस। एप्पल गाइस पड़े तक एप्पल ही है। चलो एप्पल ही एप्पल। आगे भी देखते हैं। एप्पल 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 ही एप्पल फ्रूट्स। बड़ी भी एप्पल्स की ट्री है। एप्पल ट्री है। चलो गाइस चलते हैं।